हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, हैप्पी संडेज। और आज का ये संडे व्लॉग है एक और न्यू पैकेट ओपन करने के लिए। लास्ट एक दो वीडियोस पहले मैंने डाला था, एक राइनॉक्स का पैकेट ओपन किया था, उसमें निकला था जैकेट। तो आप लोग सोच ही सकते हो कि इस बार क्या होने वाला है। यस, एक और राइनॉक्स का पैकेट। अब इसको ओपन करते हैं जल्दी से और दिखाते हैं क्या है। जल्दी से ओपन करते हैं। पैंट्स, राइनॉक्स के पैंट्स। ये है, कौन सा है, ईवो 3 कौन सा मॉडल है यार। इस पे लिखा है क्या, वार्मर है, ड्यूरा फैब्रिक, आई डोंट नो। है अंदर ही वॉइस है। यस, राइनॉक्स स्टील्थ ईवो पैंट। एल साइज मंगवाया है क्योंकि एल साइज फिट हो जाना चाहिए मुझे। और अभी थोड़ा डिसइंफेक्ट स्प्रे कर लेते हैं ढूंढने से पहले। रिसेंटली ये मंगवाया था मैंने सैवलॉन का, तो इसको कर देते हैं स्प्रे। चलो अब ट्राई करने के बाद मैं मिलता हूँ। तो गाइस, ये है राइनॉक्स की पैंट। मतलब टैग्स लगे हुए हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेंथ ठीक है, थोड़ा अंदर से चुभ रहा है, पता नहीं क्या है अंदर। ये एयरवेंट्स नीचे एल परफेक्ट फिट है। थोड़ा ऐसे पैंट्स पहनने की आदत नहीं है, थोड़ा ठीक है, कंफर्टेबल। अब इससे ज़्यादा मोटा नहीं होना है। ये इसके विंटर लाइनर अंदर डाल सकते हैं। और शायद रेन कवर भी है। और कहाँ वेंट्स है इसके, एक तो थाइस पे है आपके, दोनों साइड थाइस पे। हाँ बस पॉकेट्स, एक यहाँ पे प्रोटेक्टर, ऊपर नीचे जो है नी गार्ड, परफेक्ट। दो पॉकेट्स हैं एडजस्ट करने के लिए, यहाँ से टाइट करने के लिए। यहाँ पे भी है वेलक्रो टाइट करने के लिए। तो यहाँ से ये ओपन कर सकते हैं शूज़ करने के लिए। शूज़ का निकालना फिर एस पर यूज एल है तो भी वो हल्का सा लंबा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। और अगर आपने मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट फॉलो नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, उस पर लाइव अपडेट्स हमेशा मिलते रहेंगे, एक से एक फोटोज़ मिलेंगे। ओके, तो अब हम लोगों ने मंगवा लिया है 3M के डबल साइड टेप। क्योंकि मेरा लास्ट वीडियो आपने नहीं देखा है नर्मदा रिवर वाला, तो आप ज़रूर देखें, लिंक ऊपर है। तो उसमें आपने देखा होगा कि सामने नंबर प्लेट के बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन है, yes। तो उसको ठीक करने के लिए 3M के डबल साइड टेप मंगवाए हैं, जो मैं और जानवी मिल के लगाएंगे अब। और
बस अब ये राइनॉक्स का जो एक बार मैं आपको दिखाऊंगा पूरा गियर। मोस्ट प्रॉब्ली दिस सैटरडे संडे कोई लंबी राइड हो सकती है, प्लान है। अब वो एग्जीक्यूट होता है कि नहीं अभी बोल नहीं सकता मैं। जो राइडिंग पैंट है मुझको पड़ी 8250 राइनॉक्स की साइट से ही डायरेक्टली है। हाँ, अमेज़ॉन पे भी थी, अवेलेबल थी, बट स्टिल आई प्रिफर्ड राइनॉक्स साइट सिंस लास्ट जैकेट वाज परचेज फ्रॉम राइनॉक्स साइट इटसेल्फ, सो इसलिए वापस वहीं से लेना ज़्यादा अच्छा समझा। अभी इतना ही नहीं है, अभी हम लोग डबल सीट टेप लगाएंगे और कुछ करना था बाइक में मुझको। यस, लास्ट वीडियो में माइक्रोफोन सेटिंग की थी, लेकिन वो माइक्रोफोन प्रॉपर नहीं था, इसलिए अब नया माइक्रोफोन मंगवाया है अमेज़ॉन से, और उसके साथ एक रोड का एडाप्टर मंगवाया। तो वो फिट करने के बाद में एक बार दिखाएंगे हम लोग, और बस अब मिलते हैं पूरा फिटिंग करने के बाद। जान भी प्रैक्टिस कर रही है। सो आज का ये ब्लॉग यहीं करते हैं ख़त्म। बाय द वे वो होम कंपोस्ट बिन है उधर, जो कि 1 मिनट पास में जाके दिखाते हैं। यस, दिस इज़ होम कंपोस्ट बिन विच इज़ प्रोवाइडेड बाय नगर निगम म्युनिसिपल कॉरपोरेशन फॉर 500 रुपीज़ ईच। So we have taken 2 such beans on dustbin, beans क्या बोलेंगे इसको, हाँ बीन ही है, हाँ यस, we have taken 2 such beans, one is kept on the ground floor and one is on the terrace. So आप इसमें खुद ही, जैसे आपके घर पेड़, आपके घर में अगर गार्डन वार्डन है, छोटा मोटा बड़ा गार्डन, तो आप खुद ही घर पे जो पेड़ों का कचरा रहता है उसमें कंपोस्ट कर सकते हैं। एक केमिकल आता है जो उसके अंदर डालते हैं, सो वो डिकम्पोज कर देगा उस चीज़ को, और वो आप एज अ मैन्योर और खाद आप अपने पेड़ों में यूज़ कर सकते हो। सो आज का व्लॉग यहीं करते हैं ख़त्म। अब नेक्स्ट सैटरडे संडे अब क्या करना है देखते हैं। मोस्ट प्रॉब्ली राइड इज़ ऑन अनलेस एंड अनटिल कोविड की वजह से कैंसिल करनी पड़े। सो हम करते हैं यहाँ पे दी एंड इस व्लॉग का। आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं, और हेलमेट और सीट बेल्ट लगाना मत भूलिए गाड़ी चलाते समय, बहुत ज़रूरी है, और मास्क पहनना ना भूलिए। केसेस वापस बढ़ रहे हैं, हमको लॉकडाउन वापस नहीं चाहिए, तो अपनी सेफ्टी अपने हाथ में है। सो आज का व्लॉग यहीं करते हैं ख़त्म। टिल देन, टिल नेक्स्ट व्लॉग, बाय।